एक भूत ने सोचा, मैं लोगों को डराकर अपना यूट्यूब चैनल शुरू करूंगा। रात को उसने वीडियो रिकॉर्ड करना शुरू किया और जोर से बोला, हु हा हा। लेकिन वीडियो में डरावनी आवाज़ की जगह सिर्फ उसकी खांसी रिकॉर्ड हुई। अगले दिन उसने वीडियो अपलोड किया, नाम था भूत की खांसी लाइव वीडियो। और हैरानी की बात, वीडियो वायरल हो गया। भूत चौंक कर बोला, मैं तो लोगों को डराना चाहता था, लेकिन खांसते खांसते ही फेमस हो गया। सीख, हर योजना वैसी नहीं होती जैसे हम सोचते हैं, लेकिन कभी कभी उसका परिणाम और भी शानदार होता है। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए। फिर मिलेंगे एक नई मजेदार कहानी के साथ।